नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का स्टेनो एडिक्शन पर। आज के इस वीडियो में हम ये चर्चा करेंगे कि किस तरीके से आप कंप्यूटर टाइपिंग टेस्ट में 50 में से 50 नंबर हासिल कर सकते हैं। तो सिर्फ 2 मिनट लगेंगे और शायद ही यूट्यूब पर ऐसा कोई वीडियो हो जो ये ट्रिक आपको बता देगा। देखिए, बच्चों में जो है काफ़ी भ्रम की स्थिति है। बच्चे काफ़ी भटक रहे हैं, तरह तरह की यूट्यूब वीडियोस देखते हैं और कई चैनल तो इस प्रकार से दावा करते हैं कि आप सिर्फ अपनी कंप्यूटर टाइपिंग स्पीड पर ध्यान दीजिए, एक्यूरेसी पे कोई ध्यान देने की आवश्यकता नहीं है। यहाँ तक कि कई ऐसे सॉफ्टवेयर्स हैं, मैं किसी सॉफ्टवेयर को बदनाम नहीं करना चाहूँगा, ना ही किसी को प्रमोट करना चाहूँगा। कई ऐसे सॉफ्टवेयर्स हैं जो रैंकिंग जारी करते हैं बच्चों की। वो रैंकिंग किस प्रकार से जारी होती है कि जिसकी स्पीड ज़्यादा हो, एक्यूरेसी चाहे 60-70 की हो, लेकिन स्पीड यदि उसकी कंप्यूटर टाइपिंग में 80-90 की आ गई तो उसको फर्स्ट रैंक दे दी जाती है। उसी तरीके से किसी को सेकंड रैंक दे दी जाती है। लेकिन आप सबको इस भ्रम की स्थिति से बचना होगा। आप खुद एक बार विचार करके देखिए, यदि सिर्फ टाइपिंग स्पीड से ही नंबर मिलते तो एक्यूरेसी का क्या मतलब है। ऐसे तो मेरे सामने कीबोर्ड पड़ा है, मैं कुछ भी बटन दबा दूंगा, फटाफट फटाफट दबाए रखूंगा, एक्यूरेसी कुछ भी नहीं है। उसका क्या मकसद है? ये बिल्कुल ही गलत तरीका है। देखिए, यदि आपको 50 में से 50 नंबर लेके आने हैं तो सीधा शॉर्टकट फॉर्मूला बताता हूं आपको। 67 की स्पीड रखिए और 98 की एक्यूरेसी रखिए। 50 आउट ऑफ 50 नंबर आपके पक्के हैं। इसलिए स्पीड और एक्यूरेसी दोनों को बैलेंस बनाते हुए आपको चलना पड़ेगा। ऐसे काम नहीं चलेगा कि एक्यूरेसी नहीं और स्पीड ज़्यादा है। दोनों का बैलेंस बना के रखिए, ज़्यादा से ज़्यादा नंबर आएंगे। यदि आपकी स्पीड 67 से कम होती है और एक्यूरेसी धीरे धीरे कम होती जाती है तो उस प्रोपोर्शन में आपके नंबर कम होते जाएंगे। तो मेरी आपको यही सलाह है कि आप टारगेट रखें 67 की स्पीड और 98% की एक्यूरेसी, जिससे आपके नंबर आएंगे 50 आउट ऑफ 50। किस तरीके से टाइपिंग स्पीड बढ़ानी चाहिए, उनके लिए क्या करना चाहिए, की डिप्रेशंस क्या होते हैं, आने वाले वीडियोज़ में हम उन पर चर्चा ज़रूर करेंगे। और मैं चाहता हूं कि इस वीडियो पर कम से कम 500 लाइक्स आएँ ताकि अगला वीडियो हम जारी कर सकें। थैंक यू वेरी मच।